मोडिकार का आस्ट तुलसी ड्रॉप कैसे करें इस्तेमाल और जानें इसके लाभ। ये है मोडिकार का आस्ट तुलसी ड्रॉप जो श्वास संबंधी समस्याओं में मदद करता है। ये प्राकृतिक तुलसी अर्क से बना है जो आपकी सांस को आराम देता है। इसे पानी या शहद में 4 से 5 बूंदें मिलाकर दिन में 2 बार लें। यह सर्दी, खांसी और सांस फूलने जैसी समस्याओं में लाभकारी है। अपने अनुभव साझा करें या सवाल पूछने के लिए कमेंट करें।